الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات الله وسلم على محمد وآل محمد. برادران عزیز، مکتب حسینی میں در کو دریافت حقیقت توحید کا سفر جاری ہے، اور یہ وہ سفر ہے جو انسان سازی کے لیے ضروری ہے. انسان چاہے خود سازی کرنا چاہے، اب اگر آپ کی ادبی اور شعری لطافتیں بیدار ہیں تو میں عرض کر رہا ہوں کہ انسان چاہے خود سازی کرنا چاہے، چاہے خود سوزی کرنا، اگر وہ بخاطر توحید ہے تو وہی مثمر ثمر ہے، وہی نتیجہ بخش ہوگی، ورنہ پھر یہ دنیا اور یہاں کی زندگی خسارے کا سودا ہوگی. کل جہاں تقریر ختم ہوئی تھی اور میری توقع کے برخلاف آپ حضرات نے اس نقطے کی پذیرائی فرمائی تھی، جو نقطہ لفظ جلالہ کے حسن لفظی سے متعلق، حسن ذات و حسن معنی و حسن صفات و حسن افعال کی بات تو بہت بڑی، حسن لفظی، یہ لفظ مبارک اللہ یہاں سے آیت الکرسی شروع ہو رہی ہے. کتنی مرتبہ یہ کلمہ قرآن مجید میں مقرر آیا ہے. اچھا، خدا کی قسم یہ بتائیے، مجھ سے، مجھ گناہگار سے، مجھ خاکی سے، مجھ خاطی سے، جب آپ لفظ اللہ سنتے ہیں تو ایک خاص لذت محسوس کرتے ہیں. سوچئے جب یہ لفظ علی نے محمد سے سنا ہو، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
अल्लाह अल्लाह। जब ये लफ्ज़ मुबारक दहन मुबारक के पैगंबर से अदा होता है, इस लफ्ज़ में कितनी तासीर होती है। सारी कायनात मिल के कहे ला इलाहा इल्लल्लाह और एक मोहम्मद कहे ला इलाहा, काबिले मुकायसा नहीं है ये बात, काबिले मुवाजना नहीं है, काबिले मुवाजना नहीं है, सिर्फ अदायगी दहन मुबारक है पैगंबर से। इसीलिए कल जो मैंने जुमला कहा था, आप समझते हैं उसके पीछे कोई दलील रवाई नहीं है, दलील आयत नहीं है, दलील कुरानी नहीं है, दलील अकली नहीं है, दलील नकली नहीं है, सब कुछ है, मगर सब कुछ एक मजलिस में बयान कर देने की वक्त के अंदर ज़र्फियत नहीं होती है। मैंने अर्ज़ किया था ना कि हुजूर का जिब्राइल से कुरान मजीद सुनना हुजूर के लिए शरफ नहीं है, कुरान मजीद जिब्राइल का हुजूर को सुनाना जिब्राइल के लिए शरफ है। और फरमाने इसकी एक दलील रवाई सुन लीजिए, एक सलावत पढ़ दीजिए, एक और बलंतर अर्ज कर रहा था कि इसकी दलील रिवाई हमारे यहाँ मुअतबर सनदों से ये रिवायत पहुंची कि मासूमीन ने फरमाया सब्बहना हमने तस्बीह की तो मलाइका ने हमारी तस्बीह सुन कर तस्बीह की, यानी पहले नूर मुबारक मुस्तफा ने कहा अल्लाह सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके बाद फरिश्तों की जबान पर आया अल्लाह सुबहान अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। नफस मुबारक पैगंबर नूर मुस्तफा सल्लल्लाहु ज़बान मुबारक से जब कलिमे अल्लाह जारी होता होगा, जब कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह जारी होता होगा, तो क्या क्या हश्र बपा होता होगा। इस लफ्ज़ का हुस्न ज़ाहिरी हुस्न लफ्जी, अब मैं साथ साथ चल रहा हूँ मकतबी बहसें मिला मिला के, अब देखिए लफ्ज़ बना कैसे, ये लफ्ज़ इख्तिलाफ है इसमें कौन सा मसला नहीं है जिसमें इख्तिलाफ, लेकिन ये इख्तिलाफ यहाँ पर है कि ये इसमें ज़ात है या नहीं, लफ्ज़ अल्लाह ये इसमें ज़ात है या इसमें ज़ात नहीं है। बहरहाल ये इसमें आलम के तौर पे इसमें ज़ात के तौर पर हज़रत हक सुबहानहु व तआला के लिए मखसूस है, और इस हद तक मखसूस है कि पूरा अरबी अदब पढ़ लीजिए, वो लोग जो अदब जाहिली के शैदा हैं दिलदार
وہ ادب جاہلی بھی اٹھا کے پڑھ لیں, معلقات پڑھ لیں, ساتوں معلقے پڑھ لیں یا دسوں معلقے پڑھ لیں, کیا کہنے. اس زمانے کا ادب, اس زمانے کی خطابت, اس زمانے کے محاورات, اور پھر بعد کے لفظ اللہ اور لفظ الہ میں فرق یہی ہے کہ لفظ الہ تو باطل خداؤں پر بھی اطلاق کیا گیا, لیکن لفظ اللہ کبھی باطل خدا پر اطلاق نہیں. لفظ اللہ باطل معبود پر اس کا اطلاق نہیں ہوا, یعنی مشرکین نے بھی کفار نے بھی لفظ اللہ کا اطلاق, اس اسم مبارک کا اطلاق. بھائی جب اللہ اپنے لیے کسی چیز کو بچا کے رکھنا چاہتا ہے تو وہ بچا لیتا ہے. جب لفظ کو وہ اپنے لیے مخصوص کرنا چاہے تو کوئی کافر و مشرک اس لفظ کو استعمال نہیں کرتا, تو جب وہ کسی ذات کو کسی خانوادے کو اپنے لیے مخصوص کر لے تو اس ذات یا اس خانوادے کے قریب کہیں سے رچ کہاں پہنچ سکتا. صلوات پڑھ دے محمد والا. اتنے بت تھے 360, سب کے نام الگ الگ تھے, کسی کو جرات نہ ہوئی کہ لفظ اللہ کسی کو دے دیتا. بتوں کے ہجوم میں بھی یہ لفظ محفوظ رہا, ایسے ہی کافروں کے ہجوم میں محمد کی ذات محفوظ رہی. اور صرف محمد نہیں, آپ کو بتاؤں بڑی لمبی فہرست ہے کون کون ذوات مقدسہ ہیں جو محفوظ رہیں بت پرستی سے, شرک سے. پیغمبر کو تو لقب ہی آپ کا مصطفیٰ ہے, مصطفیٰ یعنی چنا ہوا, اسے منتخب کیا گیا ہو. تاریخ اٹھا کے دیکھیے, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اللہ نے پیغمبر کو چنا, محمد ابن عبداللہ کو اللہ نے اپنے لیے چنا, ٹھیک ہے نا. لیکن ہمارے کانوں تک سب سے پہلے یہ خبر کس نے پہنچائی کہ یہ چنے ہوئے ہیں؟ انجیل اپنی جگہ, تورات اپنی جگہ, صحف انبیاء اپنی جگہ, وہ سب اپنی جگہ, وہ سب تو تحریف ہو گئی تھی کتابیں, پھر بھی اس میں ذکر مبارک پیغمبر تھا. لیکن ادب جاہلی کے دل دادا جو ہیں, شعر زمانۂ جاہلیت کے جو دل دادا ہیں, ان سے پوچھتا ہوں اگر قرآن مجید میں لفظ اصطفیٰ آیا ہے تو پھر یہ بتائیے کہ اصطفیٰ اور مصطفیٰ کا کلمہ ادب جاہلی میں تلاش کریں گے تو کس کے دیوان میں ملے گا؟ اور جہاں مل جائے اس کے لیے کیا کہیں گے؟ سب سے پہلی ذات جس نے محمد عربی کو مصطفیٰ کہا وہ ابو طالب کی ذات. میں نے کہا تھا, اشارہ کیا تھا کہ ایک پورا مکتب فکر ہے جو قرآن کو صرف ادب جاہلی کی روشنی میں سمجھنا چاہتا ہے, تو اللہ نے وہاں بھی حجت تمام کر دی. ابو طالب کو رکھا اسی لیے زمانے جاہلیت میں تاکہ حجت تمام ہو جائے, تاکہ حجت تمام ہو جائے. دیوان حضرت ابو طالب علیہ السلام, طالب پہ بابا نے بلند.
है जिसे दीवाने तौहीद कहना चाहिए। हमदिया कसीदे उसमें मिल जाएंगे, नातिया कसीदे उसमें मिल जाएंगे। सबसे पहला नातिया मजमुआ दुनिया में अगर कोई है। अब इसके बाद आपने तो फौरन कह दिया दीवाने अबू तालिब, मेरे लिए बड़ी मुश्किल है। सबसे पहला अगर कोई मजमुआ नात पैगंबर का है तो वो या तो कुरान है और या दीवाने अबू तालिब। सबसे पहला मजमुआ नात तो खुद कुरान है, अज़वल आखिर खुद खालिक ने अपने इस बंदे इस मखलूक की सना सिफत नात तौसीफ बयान कर। और उसके बाद अगर किसी मखलूक ने इस अजीम शान मखलूक की मद्दाही की, नात खानी की शेर में, और शेर तक महदूद नहीं है, शेर में हो या नासर में तकरीर में, वो ज़ाते गिरामी हजरत अबू तालिब है। दुनिया में जितने नाते रसूल पढ़ने वाले हैं वो सब मकतबे अबू तालिब के रिजाखार हैं। बहरहाल मैं बात तो ये अर्ज कर रहा था कि रब्बे अकबर जब किसी चीज़ को अपने लिए मखसूस कर ले तो हिम्मत नहीं होती है कि कोई उसको फिर अख्तियार कर सके। ये अरब एक से एक सुखनवर, एक से एक बड़े से बड़ा शायर अदीब खतीब, एक से एक दरीदा दहन, किसी की हिम्मत नहीं हुई कि लफ्ज़ अल्लाह को माबूद बरहक के अलावा किसी माबूद बातिल के लिए इस्तेमाल करे। हमेशा इस लफ्ज़ का इतलाक ज़ात हक़ समदी पर हुआ। इलाह का लफ्ज़ ज़रूर बातिल खुदाओं पर भी इतलाक हुआ, अगरचे इतलाक बातिल है। इतलाक होना अलग है, सेहत इतलाक अलग मसला है, बुतलान इतलाक अलग मसला है। मैं कोई लफ्ज़ किसी मानी में इस्तेमाल करूं तो इस्तेमाल तो मैंने किया, इतलाक तो हुआ, लेकिन अब वो सही इतलाक किया मैंने या गलत, ये अलग बहस है। लफ्ज़ इलाह का इतलाक हुआ लेकिन लफ्ज़ अल्लाह का इतलाक नहीं हुआ, ये मामूली इख्तिसास है। दूसरी बात कि ये इस्म, ये लफ्ज़, ये कलिमा मखसूस किया था अल्लाह ने अपने लिए, और अल्लाह की हैसियत क्या है? मबदा की हैसियत है। क्या हैसियत? मबदा, हर चीज वहीं से शुरू होती है, खालिक कुल है। फलसफे की बोझल और कुंद और आजिजाना जबान में इल्लतुल इलल है। कॉज ऑफ द कॉजेस इल्लतुल इलल, उस ज़ाते गिरामी जिससे हर शय वजूद में आई, वो गालिबन तमहीदी तकरीर में मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, कौस नज़ूल और कौस सऊद की इस्तिलाहें आपके सामने, हर शय वहाँ से जब उतरती है नाजिल होती है दर्जा बदर्जा तो वो कौस बनता है, और वो कौस जो है कौस नज़ूल कहलाती है। बहरहाल वो मबदा है, हर चीज़ वहीं से शुरू होती है। चूँकि वो मबदा है तो उसने अपने लिए नाम भी वो रखा जिसमें पहला हर्फ हरूफ अबजद में मबदा है। नाम हुस्न है, नाम का ही किसी को महसूस हो या ना हो, आप नाम रख लेते हैं, कभी सोचते हैं इस नाम का पहला हर्फ क्या हो? अबजद में सबसे पहला हर्फ कौन सा है? अलिफ। तमाम हरूफ किससे बने? अलिफ से। अल्लाह का नाम पहला हर्फ क्या है? अलिफ।
یہ خود اشارہ ہے کہ یہ اس ذات کا اسم ہے کہ جو مبدأ کل ہے علی الاطلاق. یہ بھی ایک حسن لفظی ہے. ختم کہاں ہوتا ہے؟ حرف ہو پر, جو حرف بے معنی نہیں ہے بلکہ بجائے خود اسم ہے. کل گزارش کر چکا کہ لفظ ہو بھی حرف ہو بھی اسم ہے, اور اسی لیے جب اس کا تثنیہ اور جمع بناتے ہیں تو ہے اپنی جگہ مخصوص رہتی ہے, محفوظ رہتی ہے. واو ختم ہو جاتا ہے ہوا کا, ہما ہم, ہے اپنی جگہ محفوظ جوں کہ توں. بہرحال یہ سب مکتبی بحثیں ہیں, یہ سب مکتبی بحثیں ہیں. لفظ اللہ کا حسن بے پناہ ہے. ایک بات اور عرض کر دوں اور آگے بڑھوں. اگر یہ دلیل پوچھی جائے کہ کیا دلیل ہے کہ یہ اسم ذات ہے, یہ اسم ذات, تو اب یہاں پر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ خود اسلامی لٹریچر میں اور قرآن مجید میں ذات ہمیشہ موصوف ہوتی ہے, صفتوں کا انتساب ذات کی طرف ہوتا ہے, ذات کا انتساب صفت کی طرف نہیں ہوتا. عموماً صفت کا انتساب ذات کی طرف ہوتا ہے. فلاں صاحب عالم ہیں, فلاں صاحب شاعر ہیں, فلاں صاحب ادیب ہیں, فلاں صاحب خطیب ہیں. تو فلاں صاحب یہ ہے ذات. عالم ہونا صفت ہے, ادیب ہونا صفت ہے, شاعر ہونا صفت ہے, خطیب ہونا صفت ہے. اور خدا نہ کرے وہ دور آ جائے کہ جاہل ہونا بھی صفت قرار پائے, نہ شاعر ہونا بھی صفت قرار پائے. مگر بہرحال نحوی ترکیب میں کبھی کبھی جاہل ہونا بھی صفت ہو جاتا ہے اور نہ شاعر ہونا بھی صفت ہو جاتا ہے. نحوی ترکیب میں تکوینی اعتبار سے, وجودی اعتبار سے, حقیقی اعتبار سے امور عدمیہ صفت نہیں ہے, لیکن ذات موصوف ہوتی ہے اور صفتیں ذات کی طرف انتساب پاتی ہیں. اب آپ ترکیبیں دیکھ لیجئے قرآن مجید میں, حدیث میں, تمام مسلم ادب میں, غیر مسلم ادب میں, ہمیشہ لفظ اللہ موصوف کی طرف کے طور پر آتا ہے, صفت کی حیثیت سے نہیں آتا. باقی جتنے اسماء حسنہ ہیں وہ اس لفظ اللہ کی صفت کے طور پر آتے ہیں. اللہ رحمان ہے, اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, اللہ رازق ہے, اللہ خالق ہے, اللہ محسن ہے. تمام اسماء حسنہ صفت قرار پاتے ہیں, لفظ اللہ موصوف اس کے معنی ہے یہ اسم ذات ہے, وہ اسم صفات. کہیں آپ کو یہ ترکیب نہیں ملے گی کہ رحمان موصوف بن جائے یا رحیم موصوف ہو اور اللہ صفت. اللہ موصوف ہے, اللہ صفت ہے اور باقی تمام اسماء موصوف. اور اسی لیے, بس توجہ رکھیے گا, اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ نام, یہ اسم گرامی, یہ لفظ جلالہ, یہ تو کسی کو نہیں ملا. اللہ نے اپنے بندوں میں سے کسی کو لفظ اللہ سے مشتق کر کے کوئی نام نہیں دیا, مگر اللہ کے ایسے بندے ہیں جنہیں اللہ نے اپنے اور ناموں میں سے مشتق کر کے نام دے دیے. آپ واہ واہ کر رہے ہیں اور حضرت آیت اللہ علامہ بہاؤالدینی تبسم فرما رہے ہیں. پروردگار ان کا سایہ سلامت رکھے. دیکھیے اس بزم میں کیسی بزم ہے. یہ خصوصیت میری تھوڑی ہے, یہ تو مکتب حسین کی خصوصیت. یہ تو نام گرامی حسین ہے جو ہر ایک کو کھینچ کے لیا. میں ہرگز نہیں سمجھتا کہ یہ مجھ جیسے معمولی طالب علم کے حرز سرائی سننے کے لیے تشریف لائے ہوں گے, لیکن ہاں یہ مکتب حسین ہے کہ اس میں سب آج اس فرش پہ جمع ہو جاتے ہیں. ان کی خود شخصیت معمولی نہیں ہے, اور پھر یہ جس نظام کے نمائندے ہیں اور جس ذات کے نمائندے ہیں,
मैंने जुमला पहले भी कहा था, अगर इस जुमले के कहने पर लोगों ने बड़ी सरजनिश की, अल्लाह उनकी सरजनिश फरमाए। मैंने कहा था इस वक्त आलम जाहिर में, जुमला दोहरा रहा हूँ, इस वक्त आलम आलम बातिन में, आलम गैब में सरकार वली आसर अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ का वजूद मुबारक मुकद्दस मौजूद है, वो मासूम है, कोई दरमियान में कयास की बात नहीं है, वो मासूम, वो हुज्जत खुदा, वो मंसूस मिन अल्लाह, वो फरजंद जहरा, वो पेशर पैगंबर, वो उम्मीद जहान, वो है हकीकतन, इसमें कोई शक नहीं है, तकवीनी एतबार से भी, तशरीई एतबार से भी। लेकिन इस आलम जाहिरी में जहाँ इंसानों को तबागीत अपनी तरफ खींच रहे हैं, जहाँ दुनिया में एक से एक सरकश इंसानों को अपना बंदा बनाना चाह रहा है, वहाँ एक जात है सिर्फ उम्मीद आलम बशरियत, और वो है रहबर मुअज्जम हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अली हुसैनी खामेनेई की। सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद। वो ज़ात कभी अपनी तरफ नहीं बुलाती। मुझे ये एज़ाज़ हासिल है कि चंद बार उनकी खिदमत में मुशर्रफ हुआ हूँ, हर मरतबा एक ताजगी रूह लेकर वापस आया। हमें अगर तकवा कहीं मुजस्सम नजर आया तो उस ज़ात में, उस खशियत इलाही, खौफ इलाही अगर देखना हो तो कभी कोशिश कीजिए कि वहाँ पहुँचें और नमाज ज़ुहर में उनके साथ नमाज़ पढ़ने का इत्तेफाक हो। जब मुअज्जिन कहता है अल्लाह अकबर, उस वक्त उनके चेहरे को देख लीजिए। ये वो उलमा हैं जिन्हें देखकर हमें अपने इमाम याद आते हैं। ये वो उलमा इमाम याद आते हैं। ये जो रिवायतें हैं कि जब अजान होती थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायतें हैं, खुद हजरत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से भी रिवायत है, और दूसरे हजरात से भी रिवायत है कि हुजूर, हुजूर का अखलाक, हुजूर का अखलाक, खुल्क मुजस्सम, खुल्क अजीम, अखलाक इलाहिया का जीता जागता जिंदा लाजवाल जिंदे जावेद पैकर मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह लफ्ज़ों में पढ़ लेना आसान है, तखल्लुक़ बे अख़लाक़िल्लाह, अपने अंदर अख़लाक़ खुदा पैदा करो, लफ्ज़ हैं। वाकई अगर कोई ज़ात थी रुए ज़मीन पर जिसमें अख़लाक़ इलाहिया मुजस्सम थे, देखिए ना एक ज़ाहिरी मुमासलत देखिए, अल्लाह का नाम भी ऐसा है जिसमें कोई हर्फ नहीं है जिसपे नुक्ता हो, मोहम्मद का नाम भी ऐसा है कि जिसपे कोई नुक्ता नहीं। अगर अखलाक इलाहिया का कोई पैकर था जिंदा जीता जागता लाजवाल जिंदे जावेद, तो वो फरजंद आमिना था, फरजंद अब्दुल्लाह था, वो अबू तालिब की गोद का पाला था। जब उनके सामने उनका गैरत मखलूक अव्वल नूर अव्वल खल्क अव्वल उनकी ज़ात गिरामी खुद इसमें इलाही का दर्जा रखती है, इसमें आज़म खुदा कौन है? आप लोग लफ्ज़ों में ढूंढते हैं इसमें आज़म, लफ्ज़ों में ढूंढते हैं इसमें आज़म, इसमें आज़म बता दीजिए मौलाना, इसमें आज़म किस किताब में है, इसमें आज़म किस रिवायत में, वो हैं रिवायतें मेरे भी पेश नज़र हैं। इसमें आज़म इलाही तो ज़ात गिरामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें आज़म खुद इसमें आज़म है, खल्क़ अव्वल मखलूक़ अव्वल तजल्ली अव्वल,
वास्ते फैज़ इलाही बेशक रुतबे उला में। लेकिन जब मुअज्जिन अजान देता था, अब अखलाक पैगंबर का बयान जहाँ है वहाँ ये है कि हुजूर, लोग कहते हैं मौला अली फरमाते हैं और दूसरे हजरात कहते हैं कि हमारे दरमियान इस तरह बैठे रहते थे पैगंबर के जैसे हमारे ऊपर उनके वजूद की कोई हैबत भी नहीं होती थी, हम मानूस हो जाते थे, नहायत शफ़क़त से, लुत्फ से, करम से पेश आते थे, हर एक की तरफ पूरी तवज्जो देते थे, हर शख्स समझता था कि हुजूर की पूरी तवज्जो हम ही पर है। लेकिन इधर अजान की आवाज़ बुलंद होती थी, इस तरह चेहरे का रंग बदल जाता था कि जैसे मालूम होता था हम में से किसी को पहचानते भी नहीं, सबसे रिश्ता मुनक़ते हो जाता था और बस एक रिश्ता बाकी रहता था। मैं मिंबर पर बैठा हूँ, खुदा की कसम ये रिवायत मेरे जहन में थी, मगर मैंने इस रिवायत के मानी अगर कहीं देखे तो आयतुल्लाह अल-उज़्मा खामनेई के महज़र में। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि हम सब वहाँ बैठे हुए थे नमाज ज़ुहर से पहले और लुत्फ मोहब्बत से सबसे पेश आ रहे थे, मालूम हो रहा था कि सीरत पैगंबर से इक्तिबास नूर करने वाला कोई है, इक्तिसाब करने वाला कोई है, कोई है जो सीरत पैगंबर पे अमल पैरा है। इधर मुअज्जिन ने अजान कही, चेहरे का रंग तब्दील, ऐसे उलमा की, ऐसे फुकहा की, ऐसे मुश्तहदीन की शान में जब लोग गुस्ताखी करते हैं तो वाकई तकलीफ होती है। कुछ नहीं, ऐसे मुत्तकीन की शान में गुस्ताखी करना अपनी बेतकवाई की दलील फराहम करना, ऐसे उलमा की शान में गुस्ताखी करना अपने जहल का ऐलान करना, ऐसे रहबरों की शान में गुस्ताखी करना अपने बेराहरो होने की दलील फराहम करना, ये बताना है कि हम गुमराह हैं और कुछ नहीं। बहर ये बातें ज़बान पर आ गईं, इनका करम कि ये आ गए तो एक बहाना मिल गया मुझे ये बातें कहने का। परवरदिगार इन जुमलों का सवाब इन्हें हदिया कर, सलावात पढ़िए मोहम्मद। बहरहाल गुफ्तगु हो रही थी इसमें मुबारक अल्लाह से मतलब, अल्लाह ये लफ्ज ज़ात हक समदी ने अपने लिए मखसूस किया और किसी बातिल माबूद पर इस इस्म मुबारक का इतलाक नहीं हुआ। लेकिन दूसरे जो अस्माए सिफात हैं, अस्माए हुस्ना हैं, उससे दूसरों के नाम मुश्तक हैं, हैं? अल्लाह महमूद व हमीद है और उसका बंदा मुहम्मद, अल्लाह अली है और उसका बंदा आली। ये इश्तिकाक तो कमाल का है, वो भी अली, ये भी अली। अब अगर कहीं कोई धोखा खा जाए तो बेचारे की मजबूरी ही तो है। मुझे हमदर्दी है उनसे जो धोखा खा जाते हैं, वरना खालिक खालिक है, मखलूक मखलूक, आब्द आब्द है, माबूद माबूद। इस अली हकीम की नमाजें देखकर हमने समझा कि कौन माबूद है, इस अली हकीम के सजदे देखकर हमने पहचाना कि कौन है अली अजीम, इस अली की खशियत देखकर हमने समझा कि कौन है वो जात जिससे खौफ लाजिम है, अली शुजा अली। हाँ, यहाँ पे जो तरकीबें इस्तेमाल कर रहा हूँ, शुआरा को रश्क आएगा और न जाने कितने मुफ्ती मेरे खिलाफ भी फतवा दे देंगे कि देखिए साहब तौहीद के बयान में शिर्क दाखिल कर रहे हैं। जहाँ तक जबान का ताल्लुक है, जब आप अल्लाह
جب بعض شعراء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں تو خدا سخن بھی کہہ دیتے ہیں, کہتے ہیں نہیں کہتے ہیں. جب بڑے بڑے ثقات, بڑے بڑے مولانا اور بڑے بڑے علامہ حضرات نے اپنے قلم سے میر تقی میر کو, غالب کو اور انیس کو اور ایسے شعراء کو خدا سخن لکھا ہے, نہ خدا سخن لکھا ہے. اگر انہیں آپ خدا سخن لکھتے ہیں اس وقت آپ کی توحید کی رگ رگ حمیت بیدار نہیں. تو اب ہم سے سنیے, علی وہ ہیں جو خدا شجاعت ہیں, اس ترکیب کے ساتھ استعمال کیجئے, کوئی شرعی اشکال نہیں. نہ خدا شجاعت ہیں, خدا شجاعت زبان کے تک ادبی اطلاق شعری اطلاق بالکل درست ہے, کوئی شرک کا فتویٰ آپ تک نہیں آئے گا. لیکن بہرحال علی خدا نہیں ہے, علی معبود نہیں ہے, علی عبد ہیں, عبد ہیں, عبد. اور وہ ایسے عبد ہیں کہ وہ خود فرماتے ہیں کہ میں تو محمد کے غلاموں میں سے ایک اتنا غلام ہوں. اللہ, رات کی تنہائیوں میں علی کا گریا, دن میں تیز دھوپ میں, چلچلاتی دھوپ میں تپتے ہوئے پتھروں پر, تپتی ہوئی ریت پر علی کے سجدے. تاریخ میں محفوظ ہیں, تاریخ میں محفوظ ہیں. زندگی بھر علی نے سجدے کیے, کس کو سجدے کیے, کس کو سجدے کیے؟ یہ علی ہیں اور حسین. کاش میری زبان سے وہ دونوں مصرے صحیح ادا ہو جائیں. یہ بہت مشہور اور بہت بڑے شاعر کے مصرے ہیں کہ سجدوں سے کھینچتا ہے جو مسجود کی طرف. سجدوں سے کھینچتا ہے جو مسجود کی طرف, تنہا جو ایک اشارہ ہے معبود کی طرف. یہ شعر علی کے لیے بھی, علی بھی اس کے مصداق کامل ہیں, اور حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین. اسی لیے تو میں نے جملہ وہ کہا تھا غالباً پہلی تقریر میں, زبان پر آ گیا تھا کہ وہ جناب موسیٰ کا عہد تھا اور جناب ہارون کا, جب امت کو کہنا پڑا کہ آمنا برب موسیٰ و ہارون, ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے, ہمیں زیب دیتا ہے کہ ہم کہیں ہم علی اور حسین کے رب پر ایمان, تب ہوگی ہماری توحید معتبر. توحید معتبر ہو ہی نہیں سکتی اب. غالباً یہ جملہ, یہ جملے یا یہ مضمون پہلے کسی اور سیاق و سباق میں عرض کر چکا ہوں. حقیقتاً اگر اب توحید حق سمدی کہیں محفوظ ہے اپنی اصل شکل میں, تو وہ صرف مکتب محمد و آل محمد ہے. یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے کہ توحیدی مذاہب بہت سے ہیں, توحیدی ادیان بہت سے ہیں. اہل تورات بھی مثلا اہل توحید ہیں, اہل انجیل بھی اہل توحید ہیں. ہرگز نہیں, اہل انجیل کی توحید کب کی سے پارا ہو چکی, یسی پارا ہو چکی, تسلیس کا شکار ہو گئی. اور اہل تورات کی توحید, ان کا رب رب اسرائیل ہے, رب عالمین نہیں ہے, رب بنو اسرائیل, رب بنی اسرائیل. رب العالمین کا تصور ہے ہی نہیں. وہ رب العالمین کا تصور جو قرآن مجید میں ہے, اسے نظریاتی سطح پر بھی اور عملی سطح پر بھی, اخلاقی سطح پر, روحانی سطح پر, عرفانی سطح پر, وجدانی سطح پر, حقیقی اعتبار سے, ہر اعتبار سے اس توحید حق صمدی کو محفوظ رکھا ہے اگر کسی مکتب نے, تو وہ مکتب محمد و آل محمد علیہ السلام.
इसलिए अब अगर किसी से कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कबूल बारगाह इलाही होगा तो उसके साथ तन्हा कोई ला इलाहा इल्लल्लाह कह के देख ले और चला जाए जन्नत में। बिस्मिल्लाह, मैं कौन होता हूँ रास्ता रोकने वाला? खुदा का शुक्र है मेरे नाम के साथ मुफ्ती का लकब लगा हुआ नहीं है, हालांकि मुफ्ती हूँ, फतवा दे सकता हूँ, मेरे असातिज़ा ने मुझे हक दिया है, लेकिन मेरे नाम के साथ मुफ्ती लगा हुआ नहीं है, अल्लाह का शुक्र। चूंकि हालांकि अगर कोई मोहतरम शख्सियत उसके साथ वाकई सही माना में मुफ्ती का लकब लगा हुआ है तो मोहतरम लफ्ज है, मैं ये न समझिएगा किसी की शान में गुस्ताखी कर रहा हूँ, लेकिन आम तौर पर यह लफ्ज़ ऐसा पामाल हुआ है कि न पूछिए। तो आम तौर पर जन्नत की राह में जो सबसे बड़ी रुकावट मोमिनीन के दरमियान होती है वो मुफ्ती होता है। आजकल ये मुश्किल है, जन्नत की राह में मोमिन मुस्लिम जन्नत जा रहा हो अगर बीच में कहीं मुफ्ती आ गया तो जहन्नम में पहुंचा देगा। आप देखिए सूरत हाल यही है, जो सही मुफ्ती हैं उनकी बात नहीं है। देखिए ऐसी बातें जब भी कही जाती हैं तो पानी नशेब ही में मरता है, फराज पे नहीं जाता। अगर कोई इल्म और किरदार की बुलंदी पर है तो उसे कोई आँच नहीं है, पानी नशेब में जाएगा। लेकिन आम तौर पर जो सूरत हाल है ऐसा पामाल हुआ ये कलिमा के अल्लाह के बेचारे बंदों के दरमियान और अल्लाह के दरमियान या जन्नत के और दुनिया के दरमियान मुफ्ती हायल है, सबसे बड़ा हायल इस वक्त मुफ्ती है। मुसलमान कहता है हम मुस्लिम हैं, वो कहता है नहीं तुम जहन्नमी हो काफिर हो। वो कहता है हम इबादत कर रहे हैं कि नहीं आप शिर्क कर रहे हैं। वो कहते हैं हम मोहब्बत की रस्में अदा कर रहे हैं कि नहीं आप बिदातें कर रहे हैं। यानी नियत हमारी, मुहासिबा आपका। हमारी नियत की आपको कैसे खबर है? आप खुदाई का दावा कर रहे हैं यानी मुशरिक हैं आप। अपनी खबर लीजिए, भाई नियत हमारी, हम इस आलम को बोसा दे रहे हैं। ये आलम इसलिए आलम तौहीद है, इसलिए हम बोसा देते हैं। अल्लाह से मोहब्बत है, अल्लाह का हाथ तो मिलेगा नहीं कहीं चूमने के लिए। मोहब्बत हमें अल्लाह से है, ये इश्क जो खुदा से है इसका इजहार कैसे होगा? हर वो चीज जो मंसूब हो जाए जाते हक से, मोहम्मद मिलेंगे हम उनके हाथ को बोसा देंगे, कदमों को बोसा देंगे। मोहम्मद नहीं मिलेंगे उनकी रिदा मिल जाएगी उसे बोसा देंगे। मोहम्मद नहीं मिलेंगे उनकी नालैन मिलेगी उसे बोसा देंगे। मोहम्मद नहीं मिलेंगे उनकी चौखट मिलेगी उसे बोसा देंगे। हम इश्क खुदा से सरचार होकर बादे तौहीद में मस्त होकर हम मोहम्मद की चौखट पे सजदा कर रहे हैं और मुफ्ती शिर्क कह रहा है। खुद ये मुफ्ती जब दुनिया के सरकशों के आगे सजदा करता है उसके खिलाफ अगर कोई फतवा न दे तो हम मौजूद हैं फतवा देंगे। ऐसे सारे मुफ्ती
ऐसे सारे मुफ्ती वही हैसियत रखते हैं जो मैंने अर्ज किया कि जन्नत के वो मुसलमान की राह में रुकावट है। सबसे बड़ी रुकावट इस वक्त यही है, मुसलमान कह रहा है मैं मुसलमान हूँ, आप कह रहे हैं नहीं तू काफिर। ये हक सिर्फ अल्लाह सुभानहू व तआला, अल्लाह जानता है बंदे की नियत। अल्लाह के रसूल ने कहा इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमल का दारोमदार नियत पर है। अजब नहीं, अजब नहीं कि एक मजजूब अपने जज्ब के आलम में, इश्क की सरमस्ती में कोई भी अमल अंजाम दे और खुदा उसे ऐसे मुफ्तियों की नमाज शब से भी ज्यादा अहमियत देता हो। और अगर नमाज शब सिर्फ अपनी हैसियत उर्फी को बाकी रखने के लिए है तो वो शिर्क है। अगर नमाज शब कोई पढ़ता है इसलिए कि मैं ना पढ़ूंगा तो लोग क्या कहेंगे, कल मेरे पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, ये अल्लाह के लिए तो नहीं हुई ना नमाज शब, ये नमाज शब बिदात हुई, ये नमाज शब शिर्क है। इसीलिए कभी कभी रात भर जाग कर इबादत करने पर इत्मीनान और यकीन के साथ सो जाना बड़ी इबादत है। सो जाना, सो जाना बड़ी इबादत है। कुर्बान हो जाए हमारी जाने सरकारे रिसालत पर और सरकारे विलायत पर। हदीस तो है, रिवायत है, सब कुछ है कि रात भर शक के साथ जागना और इबादतें करना, यकीन के साथ सो जाना उससे अफजल है। लेकिन ये रिवायत रिवायत ही रहती, हमें दिरायत मिल गई। दिरायत भी किससे मिली, खुदा की कसम अब एक जुमला कहूंगा, जितनी किस्म की इबादतें मुमकिन हैं, मुतसव्वर हो सकती हैं, उन तमाम इबादतों को ज़ात अली इब्ने अबी तालिब ने अंजाम दिया। अगर जागना इबादत है तो अली ने जाग कर इबादत की है, अगर नमाज पढ़ना इबादत है तो अली ने नमाज पढ़ के इबादत की है, अगर रोजा रखना इबादत है तो अली ने रोजे रख कर इबादत की है, अगर हज करना इबादत है तो अली ने हज करके इबादत की है। जितने रसूम इबादत हैं शरईया और वाकईया वो सब अली ने अंजाम दिए। अगर सोना इबादत है तो अली ने सो कर इबादत की है। शब हिजरत अली का सोना इबादत, और अगर जंग करना इबादत है तो अली ने जंग करके इबादत की है। अली की एक ज़र्बत सकलैन की इबादत से भारी है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। क्या हुआ, बात अल्लाह की हो रही थी, अली तक कैसे पहुंच गई? अरे ये इन दोनों जातों में ऐसा कवि रिश्ता है, मुमकिन नहीं है कि कोई अल्लाह की बात करे और अली की बात दरमियान में ना आ जाए, और मुमकिन नहीं है कि कोई अली तक पहुंचे और खुदा तक ना पहुंच जाए, मुमकिन नहीं है, मुमकिन नहीं है। जो अली तक पहुंच गए वो खुदा तक पहुंचेंगे, वो खुदा तक पहुंचेंगे इंशाल्लाह। वो भी मुजदा है उनके लिए, जो
अली के इश्क में दीवाने हैं और अली को रब कहते हैं, उन्हें समझाएंगे खुद अली के मैं रब नहीं, वो रब है जिसे मैं सजदा करता हूं। अली खुद समझाएंगे, मैं कौन होता हूँ समझाने वाला, अली खुद समझा देंगे कि रब मैं नहीं हूँ, रब वो है। देखो जिसकी राह में मैंने सजदे में अपनी जान दे दी वो है रब। देखो उसकी शान है, वो लम यलिद वलम यूलद, वो ना किसी का इब्न है ना किसी का वलद है ना किसी का वालिद। देखो मैं तो अबू तालिब का वलद हूँ, मैं तो हसनैन का वालिद हूँ, अरे कोई है रूए जमीन पे जो इस हकीकत से इनकार करे। अली शेर खुदा फरजंदे अबू तालिब, हसन हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्ना, ये जन्नत के दो सरदार किसके बेटे, अली इब्ने अबी तालिब। अली वालिद भी हैं, अली वलद भी हैं, तो अली रब तो नहीं हो सकते, अली अल्लाह तो नहीं हो सकते, अली माबूद तो नहीं हो सकते। इसलिए इश्क करें मगर उन्हीं से सीखें इश्क करते कैसे, हमसे नहीं, हम कौन होते हैं, हम कौन होते हैं, हम कौन होते हैं, हम अपने को मुफ्तियों की सफ में थोड़ी लाना चाहते हैं। हम आपके और जन्नत के राह में, हम आपके और अली के राह में, हम आपके और अल्लाह के राह में, नऊज़ु बिल्लाह जो हायल हो, खुदा उस दिन के लिए हमें बाकी ना रखे, आज़ाब की बिजली गिरे और हम खाक हो जाएं। अली से सीखिए तौहीद, अली से सीखिए इश्क खुदा, अली से सीखिए इश्क मुस्तफ़ा, अली से सीखिए खुद साजी, अली से सीखिए इश्क खुदा में खुद सोजी। खुद साजी और खुद सोजी के अल्फाज से मजलिस शुरू हुई थी आज की, लेकिन जाहिर सी बात है अल हदीस व सुजून, गुफ्तगु शाख दर शाख होती है, बात कहीं से कहीं चली जाती है, सोच के कुछ आता हूँ अर्ज करूँगा, बात किसी और रुख पे चली जाती है। लेकिन बहरहाल ये सारे बयानात फिर आपको इस मंजिल तक लाएंगे कि अब अगर आपको तौहीद हक समझी समझनी है तो मकतब हुसैन से आप जुदा नहीं हो सकते, मुमकिन नहीं। बात लफ्ज़ अल्लाह की हो रही है, देखिए लफ्ज़ अल्लाह को किस किस तरीके से मासूमीन ने बरता है, इस लफ्ज़ का हुस्न ज़ाहिरी क्या है, जब मुनाजात के अंदाज में कहते हैं तो किस तरीके से कहते हैं, क्या उसमें तासीर पैदा हो जाती है, अली ने कैसे कैसे मुनाजातें की, हुसैन ने कैसे कैसे मुनाजातें की। ये जो कल मैंने अर्ज़ किया था कि ज़ात हक मोहताज दलील और सबूत और इस्बात नहीं है, अमीर المؤمنین ने मकाम दुआ में इरशाद फरमाया है, अल्हम्दुलिल्लाह الذي دل على ذاته بذاته, तमाम तारीफें हैं उस माबूद बरहक के लिए जिसने अपनी जात की तरफ अपनी ही जात के जरिए से रहनुमाई फरमाई। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये एक जुमला खुदा की कसम कितना अजीम जुमला है, किसका जुमला है, अरे भाई अब तो वो दौर आ गया है कि जुमला इनका किसी और की जबान नाम से मशहूर हो जाता है, यानी गस्ब का सिलसिला अब तक जारी है। जुमले मौला अली के और किसी और के नाम से सुनाए जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं, छापे जा रहे हैं, न हया है न गैरत। गैरत तो वहाँ हो जहाँ कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह नफ्स में रासिख हो, इसलिए कि ये वो कलिमा है जो इंसान में गैरत पैदा करता है। इल्ला के मानी गैर के हैं, गैर से बहस गैरत निकलती है, ये बहस रह गई, कल गुजारिश करना चाहता था, कल भी रह गई, आज भी रह गई,
कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह, कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह, दुनिया में जितने उलूम हैं उन सब का सरचश्मा ये एक कलिमा है। उलूम, उलूम, जितने उलूम हैं, जितनी साइंसेज हैं, उन सब का सरचश्मा ये कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह है। ये बहस आएगी, गुजारिश करूंगा। कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह मतन है तमाम उलूम का। ये मामूली नहीं है बहस आयतुल कुर्सी की। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, अभी इससे बात आगे बढ़ ही नहीं पा रही है। और चंद दिन रह गए और ये कलिमा तमाम उलूम का सरचश्मा है, जामे है, मतन है। और अमीर उल मोमिनीन का ये जुमला अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी दल्ला अला ज़ातिही बिज़ातिही, हम्द है तमाम हम्द, सारी तारीफें उस माबूद बरहक के लिए जिसने अपनी ज़ात पर अपनी ही ज़ात के ज़रिए से रहनुमाई फरमाई। खुदा की कसम सिवाय मुहम्मद अली के कोई ये कह भी नहीं सकता। मैंने जो जुमला कहा था ये वो ज़वात मुकद्दसा हैं जिन्होंने कुरान जिब्राइल से थोड़ी सुना। आपने समझा होगा कि यूं ही जोश खिताबत में कह गए। इस जाकिरीन मिंबर पर आने के बाद तो कही जाते हैं शायराना जुमले, कोई शायराना जुमला नहीं है, इसके पीछे रिवायतें हैं, वाकयात हैं। ये वो ज़वात मुकद्दसा हैं जिन्होंने कलाम हक को ज़ात हक से लिया है। ये वो ज़वात मुकद्दसा हैं कि जो कहने का हक रखती हैं कि ज़ात हक ने अपनी ज़ात के जरिए से रहनुमाई फरमाई। यही वो हैं जो दलील हैं इस मिसरे की, मुजस्सम ये मिसरा हैं। आफ्ताब आमद, दलील आफ्ताब, आफ्ताब खुद दलील आफ्ताब है। ये ज़वात मुकद्दसा, ये ज़वात मुकद्दसा, और कोई ऐसी मखलूक नहीं है जो इस मनसब पर फायज हो, जो इस मर्तबे पर फायज हो, कोई नहीं। आशा कल्ला गैर मोहम्मद वाले मोहम्मद मुमकिन नहीं है कि इस मर्तबे पे फायज हो जाए। तारीख पढ़ लीजिए, कोई मिल जाए तो हमारी भी रहनुमाई कर दीजिए, हमें कोई तासुब नहीं है। कोई तासुब नहीं है। मेरे पेशे नजर तो एक हदीस का मजमून है जो रावी ने इन अल्फाज में नकल किया है कि हुजूर ने फरमाया सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, और से सुनिएगा, रावी ने इस मजमून को इन लफ्जों में अदा किया है कि लअनल्लाहु मन तअस्सब औ तुअस्सब ला, लानत हो अल्लाह की उस पर जो तअस्सुब करे या जिसके लिए तअस्सुब किया जाए। रसूल ने फरमाया जो तअस्सुब करे, तअस्सुब या जिसके लिए तअस्सुब किया जाए, दोनों पर अल्लाह की लानत। और दूसरी जगह मासूम ने इरशाद फरमाया, तौजीह की कि भाई तअस्सुब कहते इसी को हैं कि जहां हक के बरखिलाफ किसी की जानिबदारी की जाए, वो है तअस्सुब। तअस्सुब के मानी क्या? तअस्सुब सिर्फ हिमायत नहीं है, निरी हिमायत, खालिस हिमायत, मुखलसाना हिमायत का नाम तअस्सुब नहीं है। आप हक की हिमायत करें ये तअस्सुब नहीं है। हक के बरखिलाफ किसी की हिमायत करें ये है तअस्सुब। और जाहिर हक के बरखिलाफ जब कोई हिमायत करेगा तो मुरीद लान होगा। हक के बरखिलाफ जिसके लिए तअस्सुब किया जाएगा वो खुद ऐन बातिल होगा। तअस्सुब की ऐनक हमारी आंखों पे नहीं है, किसी बात से हमें तअस्सुब नहीं है। कोई और हो इस मनसब पर फायज, रहनुमाई कीजिए, हम कबूल कर लेंगे खुले दिल से, मगर जब तक कोई मिलेगा नहीं, हम दरे मोहम्मद और आले मोहम्मद से कहाँ जा सकते हैं। अब हमें तौहीद मिलेगी तो इसी दर से, या मोहम्मद से मिलेगी, या अली से मिलेगी, या जहरा से मिलेगी,
या हसन हुसैन से मिलेगी या अली इब्न हुसैन से मिलेगी, इनसे मिलेगी तौहीद। ये लफ्ज़ के मानी बताएंगे, ये मानी के मानी बताएंगे, ये सिफात बताएंगे, ये ज़ात और सिफात का रिश्ता बताएंगे या ज़ात और सिफात और अफ़ाल का रिश्ता बताएंगे। सब कुछ जो समझना है यही समझाएंगे। अल्लाह ने इन्हें बनाया है अपनी ज़ात को समझाने के लिए। बस गुफ्तगू ख़त्म हो गई, वक्त ख़त्म हो गया। मुझे बहुत सी बातें जहन में आती हैं और जब घड़ी की सुई पे नज़र पड़ती है तो भी सोचता हूँ कि इंशाअल्लाह कल, इसलिए कि वो पूरा मज़मून अदा नहीं हो पाएगा। अगर पूरा मज़मून अदा ना हो पाए तो बात मुबहम हो जाएगी, नाकाबिल फहम हो जाएगी। देखिए, एक कारवां है जो करबला की तरफ बढ़ रहा है। कहाँ से चला है ये कारवां आपको मालूम है? इस कारवां का सफ़र शुरू हुआ कब्र पैगंबर से, मदीनतुर रसूल से। मदीने से मक्के आया, मक्के से करबला की तरफ रवाना हुआ। ये कारवां है बहुत मुख्तसर। करबला पहुँचते पहुँचते मारूफ यह है कि 72 नफूस हैं। अलबत्त शुहदाए करबला की हकीकी तादाद कितनी है ये काबिल तहकीक और काबिल बहस बात है। लोगों ने किताबें लिखी हैं। मेरे एक उस्ताद बुजुर्गवार मरहूम आयतुल्लाह सैयद इब्राहिम जंजानी ने भी पूरी एक किताब लिखी है और बहुत से हजरात ने किताबें लिखी हैं जिसमें शुहदाए करबला अंसार हज़रत अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन का पूरा तज़किरा है और तकरीबन 100 से ज़ायद और बाद में 200 से ज़ायद शुहदा की निशानदेही की है, उनके नाम मौजूद हैं। ये बहरहाल ये 72 नफूस मशहूर हैं, मारूफ हैं। ये कारवां मुख्तसर सा करबला की तरफ जा रहा है। इस कारवां में जो जुज़्वे आज़म है वो इमाम हुसैन के आइज़ा हैं, अहले बैत, अब्बास जैसा भाई है, अली अकबर जैसा बेटा है, कासिम जैसा भतीजा है, औन मोहम्मद जैसे भांजे हैं। इनमें क्या जज्बात हैं? ये किस जज्बे से करबला जा रहे हैं? हुसैन तो फर्जंद रसूल हैं, हुसैन पेसर अली इब्न अबी तालिब हैं, हुसैन दिलबंद जहरा हैं, हुसैन हुज्जत खुदा हैं, हुसैन इमाम हैं। इमामत की तारीफ में जितना भी तफावत हो लेकिन पूरी उम्मत हुसैन को इमाम मानती है, हुसैन इमाम है। लेकिन और जो शख्सियतें साथ में हैं ये सब के सब इमाम तो नहीं है, इमाम नहीं है इस्तिलाहन, 14 मासूमीन में शामिल नहीं है, मगर फिर भी उनका मर्तबा बहुत बड़ा है। ये बहसें अलग हैं, अब ये बहसें करने का वक्त नहीं है। मरातिब की बहस बड़ी नाजुक बहस है। अली अकबर का क्या मर्तबा है? कासिम का क्या मर्तबा है? अब्बास का क्या मर्तबा है? क्या मर्तबा है? लेकिन देखना चाहिए कि ये किस जज्बे से जा रहे हैं करबला। जब बेटा इस जज्बे से जा रहा है कि बाप का साथ देना है, भतीजे इसलिए जा रहे हैं कि चचा का साथ देना है, भांजे इसलिए जा रहे हैं कि मामू का साथ देना है, भाई इसलिए जा रहा है कि भाई का साथ देना है। हरगेज नहीं, ऐसा नहीं है। क्यों? ये आलम गुरबत में, आलम सफर में जो गुफ्तगुएं हुई हैं, जो मुकालमे हुए हैं वो सुन लीजिए, तारीख ने महफूज रखे हैं। करबला पहुंचने से पहले एक मंजिल पर सरकार सैयद शुहदा ने एक मरतबा का इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, बराबर में जवान बेटा है दूसरे घोड़े पर, का बाबा ये कौन सा मौका है कलिमा इस्तिरजा कहने का? ये इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन क्यों फरमा रहे हैं? अभी हमने देखा, हमें मौत की सुनानी सुनाई जा रही है,
फौरन बेटे ने सवाल किया, बाबा अलसना अलल हक, क्या हम हक पर नहीं हैं? ये मकतबे हुसैनी, ये मकतबे तौहीद है, ये मकतबे हक को सदाकत है। बेटा बाप से पूछा, क्या हम हक पर नहीं है? किस आलम में, किस मंजिल में, किस आलम में, किस मंजिल में? या शबे आशूर की गुफ्तगू, ये जनाब अली अकबर का जुमला है, आपको मालूम है। शबे आशूर जनाब कासिम ने इसी अंदाज से पूछा, क्या हम हक पर नहीं? भतीजा 13 बरस का या 14 बरस का सेना, ये भतीजा इस तरह से पूछा है, चाचा क्या ये हम हक पर नहीं? अच्छा, आज इस अजा खाने में एक रिवायत कायम है, जो मसाइब पढ़े जाते हैं वो मसाइब ना अली अकबर के हैं और ना जनाब कासिम के। आज तो हुसैन के 2 भांजे, मोहम्मद का तज़किरा हो, आपको याद है ना वो रिवायत जो मैंने इस मरतबा गालिबन पहली बार पढ़ी है यहाँ 2 मुहर्रम को, कि मदीने से जब कारवां चला है मदीने वापस होने तक, तमाम रिवायतों का जायजा लीजिए तो अंदाजा होता है कि 2 ऐसे मौके थे जब बीबी जनाब ज़ैनब फरते गम व आलम से गश खा के गिर, उनमें से एक मौका बाज रिवायतों की बिना पर वो है जब कर्बला वारिद हुई है और कर्बला की ज़मीन का गुबार उड़ा और मशा में मुबारक जनाब ज़ैनब तक पहुँचा, वो एक मौका है। लेकिन अल्लाह रे शजाअत जनाब ज़ैनब, मुझे नहीं मिला किसी रिवायत में कि औन मोहम्मद की शहादत के बाद ज़ैनब को गश आया हो। बस पूरी शहादत तो मैं पढ़ नहीं पाता हूं, बेटों की शहादत पर ज़ैनब के गश खाकर गिरने की रिवायत मेरी नजर कासिर से नहीं गुजरी। क्या शुजात है, सुबह आशूर नमुदार हुई तो जनाब ज़ैनब ने अपने बेटों को सजा कर भेजा, माँ ने अपने हाथ से बच्चों के सर पे अमामे बांधे, कबाएँ पहनाई, रिदाएँ दोष में डाली, तलवारें हमायल की, कहा जाओ मामू से कहो हमें मरने की इजाज़त दे दो। ये तारीख है, शायरी नहीं है, ये किस्सा खानियाँ नहीं है, तारीख है। माँ बच्चों को भेज रही है किसके पास? बहन भाई के पास भेज रही, किसे? भांजों को। किस लिए? मरने की इजाजत दे, मौत की इजाजत दे। इस कर्बला से क्या क्या सीखा जा सकता है, कितने महरूम हैं वो जो जिक्र कर्बला से महरूम है, इस कर्बला से क्या क्या सीखा जा सकता है, कितने उलूम, कितने फनून, कितने आदाब, कितने अखलाक, मारिफत के क्या दर्जे तय किए जा सकते हैं, इश्क खुदा में कैसे इम्तिहान में दाखिल होते हैं, कैसे कामयाबी के साथ इम्तिहान से निकलते हैं, ये पूरा दर्स कर्बला में मिलता है। माँ ने बच्चों को भेजा, अब तारीख बताती है कि सरकार सैयदुश्शुहदा अबू अब्दुल्लाह अल-हुसैन सबको शहादत की इजाज़त दे रहे थे, मगर बाज़ मौके ऐसे थे जहाँ इजाज़त देने से पहले हुसैन को बड़ा तअम्मुल हुआ, फौरन कह नहीं पाए जाओ बेटा, तअम्मुल हुआ, बड़ा तअम्मुल हुआ। उनमें से एक मौका ये भी है कि जब औन मोहम्मद सामने आए कि हमें इजाज़त दे दीजिए मरने की, हुसैन को तअम्मुल हुआ, और जब हुसैन को तामुल हुआ, बस वक्त गुजर चुका, मैं बयान को समेट कर अर्ज कर रहा हूँ, तो फिर जनाब बीबी ज़ैनब ने कहा, भैया ये नजराना कबूल कर लो,
हुसैन की बात भाई रद्द नहीं कर सका। हुसैन ने औनु मोहम्मद को मैदान की इजाजत दी। ये शहजादे गए, बेपनाह जंग की है। हम जब बच्चे कहते हैं तो अपने मुहावरे जबान के मुताबिक, लेकिन जाहिर है कि ये नौजवान पे सर थे। बेपनाह जंग की, शेर बिशय शजाअत थे, बेपनाह जंग की। न जाने कितनों को कत्ल किया, लेकिन हर कत्ल के साथ जख्म भी तो वारिद होते थे जिस्म पर। बिलाखर वो मंजिल आई जब जख्मों से चूर हो होकर जमीन पर गिरे और गिरते गिरते आवाज दी, मामू जान मदद को आई। इधर औन की आवाज आई, उधर मोहम्मद की आवाज आई। हुसैन तेजी से लाशों पे पहुंचे। कल का जुमला याद है आपको? मेरा जुमला नहीं था, तारीख का जुमला है। हुर का जवान बेटा जब जमीन पर आया है और उसने अपने बाबा हुर को पुकारा, तो हुर से पहले हुसैन पहुंच गए। और हुर ने जब कहा, अबू अब्दुल्ला आका, फरजंद रसूल, फरजंद जहरा, गुलामों पर, गुनाहगारों पर ये कराम, तो कहा है जवान बेटे का लाशा बूढ़े बाप को नहीं उठाना। मगर ये हुसैन किस किस जवान का लाशा उठा रहा है? ये हुसैन कभी औनो मोहम्मद का लाशा उठाते हैं, कभी कासिम का लाशा उठाते हैं, कभी अकबर का लाशा, कभी छमाहे असगर का लाशा। ये हुसैन बस ये मंजर भी मुसलसल आपके सामने जिक्र करता रहा हूं। हुसैन औनो मोहम्मद के लाशे जब खैमे में आ गए, तो हजरत अबू अब्दुल्ला ने देखा, जब भी किसी अजीज का लाशा आता है, ज़ैनब आगे आगे होती। औनो मोहम्मद का लाशा आया, ज़ैनब नजर नहीं आई। ज़ैनब सजदे खालिक में है, परवरदिगार मेरी ये कुर्बानी कबूल कर ले, मेरा हुसैन सलामत रहे। हुसैन झुके, हुसैन ने औन को बोसा दिया, मोहम्मद को बोसा दिया, ज़ैनब को बुलाया, बहन आ जाओ, तुम्हारी कुर्बानियां कबूल हो गई। تسلیما لامره پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما۔ معبود پروردگار ہمارے دلوں میں چراغ توحید روشن رہے۔ پروردگار ہمارے ہاتھوں میں دامن ختم نبوت رہے۔ پروردگار ہمارے سروں پر سایہ ولایت علی ابن ابی طالب رہے۔ پروردگار ہمیں صراط مستقیم عشق حسین پر گامزن رکھ۔ پروردگار معبود جتنے افراد عشق خدا میں، عشق مصطفیٰ میں، عشق علی و حسین میں دنیا سے جا رہے ہیں، جو شہدائے راہ عزائے حسین ہیں، ان کے درجات بلند فرما، ان کے پسمندگان کو صبر جمیل و اجر جزیل عطا فرما، جو زخمی ہوئے انہیں جلد از جلد صحت کاملہ عطا فرما۔ مومنین کو توفیق دے پروردگار کہ یہ ان شہداء کے گھروں کی مدد کر سکیں، کمک کر سکیں، ان زخمیوں کی علاج کے لیے مدد کر سکیں۔ پروردگار ان کو سعادت عطا فرما، ان کو توفیق عطا فرما، اور جو یہ کام انجام دے اس کے رزق و روزی میں برکت عطا فرما۔ پروردگار حضرت ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رافت و رحمت و عدالت کا پرچم لہرائے۔